15,000 में ऐसी किट बनती है कि पूरा घर में 2-3 महीने खत्म ही नहीं होती। क्या खत्म होना उसका। अब हल्दी दे दिया 120 ग्राम, त्रिफला दे दिया 120 ग्राम, उसमें कब्ज की दवाइयाँ डाल दी और उसके अंदर वो अपना ताकत के लिए कुछ चीज़ें दे दी, जैसे सफ़ेद मूसली, सालब पंजा, जैसे अश्वगंध, शतावर, गोक्षूरा, उसमें बीट ग्रास दे दिया, मोरिंगा पाउडर, इतनी चीज़ें मैं डाल के दे देता हूँ। बंदा कहता है यार पागल हो गए गोयल साहब, आपा तो इसको देख देख के तकड़े हो गए हैं। खाओगे तो और तकड़े होंगे।